जंगल के दिल में हरे भरे दरख्तों के नीचे एक नन्हा पांडा बाव रहता था। बाव को धूप में खेलना, बांस खाना और लंबी झिपकियां लेना बहुत पसंद था, लेकिन एक चीज इसे बिल्कुल पसंद नहीं थी, बारिश। जब भी आसमान पर बादल छाते, बाव दौड़कर अपने पसंदीदा दरख्त के खोखले तने में छुप जाता। इसे बारिश के कतरों का अपनी फर पर पड़ना, जमीन का गीला होना और जंगल की बदली हुई खुशबू अच्छी नहीं लगती थी। सबसे ज्यादा उसे गरज चमक का जोरदार धमाका खौफजदा कर देता। एक दिन जब वो अपने दोस्तों, एक बातूनी तोते कोको, एक शरारती बंदर जोजो और एक दाना कछुए टीकू के साथ खेल रहा था, आसमान काला होने लगा, ठंडी हवा चलने लगी। कोको ने खुशी से पर फड़फड़ाए, ओ बारिश आ रही है। वो चहक कर बोली, ये बारिश का रक्स करने का वक्त है। बाव के कान खड़े हो गए। बारिश का रक्स? जोजो ने मुस्कुराकर घूमते हुए कहा, हाँ, जब भी बारिश होती है जंगल के सारे जानवर इकट्ठे होकर रक्स करते हैं। ये सबसे ज्यादा मजेदार लम्हा होता है। बाव ने सर हिला दिया, नहीं शुक्रिया, बारिश ठंडी और गीली होती है, मैं अपने दरख्त में ही छुप जाऊंगा। टीकू हंसा, बाव, अक्सर जिन चीजों से हम डरते हैं वही सबसे खूबसूरत मोहमजोई बन जाती हैं। इससे पहले कि बाव कुछ कह पाता, पहला कतरा इसकी नाक पर गिरा। वो चीखा और अपने दरख्त की तरफ भागा, लेकिन कोको ने उसका पंजा पकड़ लिया। बस एक बार आजमा कर देखो, उसने कहा, अगर तुम्हें मजा ना आया तो जाकर छुप जाना, वादा। बाव झिझक गया। वो अपने दोस्तों को नाराज नहीं करना चाहता था। अच्छा, लेकिन सिर्फ थोड़ी देर के लिए। बारिश तेज होने लगी, पत्तों पर पड़ती बूंदें मौसीकी बजाने लगी और जमीन नरम और चिकनी हो गई। हर तरफ जानवर जमा होने लगे। हाथियों ने अपनी सूंड से पानी उछाला, मेंढक खुशी से उछलने लगे और शेर भी अपनी दुम हिलाकर ताल में झूमने लगे। जोजो ने कलाबाजी खाई और छपाक से जमीन पर उतरा। आओ बाव, सिर्फ एक बार रक्स करो। बाव ने गहरी सांस ली और आहिस्ता से बाहर निकला। बारिश के कतरे इसकी खाल पर पड़े। ये ठंडे थे, लेकिन इतने बुरे नहीं जितना वो समझता था। उसने देखा कि कोको खुशी से अपने परों को फैलाकर घूम रही थी। जोजो हाथों के बल चलकर नाच रहा था और टीकू अपने खोल को हल्के हल्के झुला रहा था। बाव ने एक पंजा उठाया, फिर दूसरा। उसने अपनी छोटी दुम हिलाई और जमीन पर उछला। कीचड़ इसके पैरों में घुस गई, जिससे वो हंसने लगा। इसने एक और कदम उठाया, फिर दूसरा, यहाँ तक कि वो नाचने, उछलने और अपने दोस्तों के साथ हंसने लगा। बारिश खौफनाक नहीं थी, ये तो मजेदार थी। फिर एक जोरदार गरज सुनाई दी और बाव साकित हो गया। टीकू ने नरमी से कहा, याद रखो, बादल आपस में बातें कर रहे हैं, इसमें डरने की कोई बात नहीं। बाव ने निगल कर कहा, सच में? कोको ने सर हिलाया, और जितनी जोर से गरज होगी बादल इतने ही खुश होते हैं। तुम आओ और ज्यादा नाचते हैं। बाव ने अपने दोस्तों को देखा जो बारिश में चमकते हुए मुस्कुरा रहे थे। उसने भी हंसकर दोबारा नाचना शुरू कर दिया, घूमते, उछलते और हर जगह पानी में छपाके मारते हुए। जब बारिश रुक गई, बाव कीचड़ में लथपथ लेकिन बेहद खुश था। मुझे बारिश का रक्स बहुत पसंद आया, उसने खुशी से कहा। टीकू ने मुस्कुराकर कहा, मैंने कहा था ना, इस दिन के बाद जब भी बारिश होती, बाव सबसे पहले नाचने आता, हंसते, खेलते और जंगल की जादुई बारिश में झूमते हुए। अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और आपके अपने चैनल किड्जी स्टोरीलैंड को सब्सक्राइब करना ना भूलें।